हेलो माय डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। एक बार फिर स्वागत है अपने चैनल हेल्थ ज्ञान विकास 24 में। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कोड स्टार सिरप के बारे में। कोड स्टार सिरप किस काम आता है, क्या है इसके यूज और क्या है इसके साइड इफ़ेक्ट और प्राइस। तो आइए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। तो आइए बात करते हैं कोड स्टार सिरप के बारे में। तो फ्रेंड्स, कोड स्टार सिरप एक ड्राई कफ सिरप है। मतलब जिन लोगों को ज़्यादा कफ आता है, मतलब बहुत ज़्यादा खांसी होती है कफिंग वाली, जिसमें बहुत ज़्यादा कफ आता है, जिन्हें बहुत ज़्यादा कफ आता है, तो उस टाइम आप कोड स्टार सिरप का यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि कोड स्टार सिरप में फ्रेंड्स कोडीन फॉस्फेट एंड क्लोरफेनफेनर्मिन मैलिएट होता है। तो फ्रेंड्स, जो कोडीन होता है, आपको बता दूं, ये एक नारकोटिक दवा है। ये एक नारकोटिक दवा है फ्रेंड्स, आपने सुना होगा फिल्म्स में कि हीरोइंस और कोकीन वगैरह, तो उसी की तरह होता है कोडीन भी। ये भी एक नारकोटिक मेडिसिन है जो कि खांसी में काफ़ी फ़ायदा करता है और इसीलिए इसे खांसी में यूज़ किया गया है। और इसके साथ में है क्लोरफेनर्मिन मैलिएट्स। तो फ्रेंड्स, क्लोरफेनर्मिन मैलिएट्स CPM बोलते हैं जिसे। ये एक एंटी एलर्जिक होता है। तो मतलब जिन लोगों को नाक बह रही हो या फिर बहुत ज़्यादा जुकाम हो रहा हो, तो उस टाइम पर भी इस कोड स्टार सिरप का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये एंटी एलर्जिक है, साथ में काफ़ी फ़ायदा करेगा। और कोडीन इसलिए होता है फ्रेंड्स, मतलब जो खांसी में ज़्यादा नींद नहीं आती है, सांस बहुत ज़्यादा फूलती है, तो मतलब जो भी रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसमें काफ़ी फ़ायदा करता है, जिस वजह से मतलब जो पेशेंट्स होते हैं उन्हें अच्छे से नींद आ जाती है। और क्लोरफेनर्मिन मैलिएट एंटी एलर्जिक होता है। जो गले में खरांसे वगैरह होती हैं, ईचिंग होती है उसकी वजह से, तो उस टाइम पर भी मतलब कोड स्टार सिरप का यूज़ कर सकते हैं। ये काफ़ी बढ़िया सिरप है। तो फ्रेंड्स, आप किसी मेडिकल स्टोर पर आप इसे लेने जाएंगे तो इससे आप नहीं ले सकते, क्योंकि एक नारकोटिक मेडिसिन है। इस पर सरकार ने कई बार रोक भी लगाई है कोडीन पर। इसका बहुत मतलब गलत यूज़ किया गया था पहले, क्योंकि इसमें क्या करते थे पहले लोग कि मतलब सिरप का एक लिया सिरप और पूरा एक बार में ही पी लिया, तो इससे मतलब जो बहुत ज़्यादा नींद आती थी और जो नशा होता है एक टाइप से, उस टाइप से यूज़ करने लगे। फिर ऐसे फ्रेंड्स लोग नशे के तौर पर ज़्यादा यूज़ करने लगे, मेडिसिन के तौर पर कम। तो इसलिए सरकार ने इस पर कई बार रोक भी लगाई। तो इस वजह से ये नारकोटिक मेडिसिन है फ्रेंड्स। और ये एक जब तक नहीं मिलेगा किसी मेडिकल स्टोर पर, जब तक आप प्रिस्क्रिप्शन डॉक्टर से नहीं लिखवा के लाएंगे। और जब आप प्रिस्क्रिप्शन लिखवा के लाएंगे, उसी टाइम पर ये कोड स्टार सिरप दिया जाएगा। विदाउट प्रिस्क्रिप्शन नहीं मिलेगा ये, क्योंकि एक नारकोटिक मेडिसिन है इसमें, इसलिए। तो फ्रेंड्स, इसके एक बार साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं। कभी कभी इससे क्या होता है, इससे सिरप को ज़्यादा यूज़ करने से नींद आने जैसी समस्या और ड्राइजीनेस और मतलब सर दर्द, नाउजिया, वोमिटिंग वगैरह इसके हैं साइड इफ़ेक्ट। जो हर किसी को नहीं होते हैं फ्रेंड्स, किसी मतलब पेशेंट में ही देखने को मिलते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए इसके प्राइस के बारे में बात कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इसके प्राइस हैं 131.07। तो 131 रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा, बट विदाउट प्रिस्क्रिप्शन नहीं मिलेगा। प्रिस्क्रिप्शन लिखवाना बहुत ज़रूरी है। और जब भी आप इस सिरप को लें तो प्लीज़ एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। बिना डॉक्टर से कंसल्ट इसे ना लें फ्रेंड्स। तो ये था आज का रिव्यू कोड स्टार सिरप के बारे में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं फ्रेंड्स, तो प्लीज़ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।